That's a Audi R8. Yes. Very badly designed. Yeah, I don't know why. बहुत खराब किया उसने आगे का ग्रिल और उसने पूरा इलीगल टिंट डाला है उसके ये गलत पे. है इट्स कंप्लीटली रॉन्ग और वो दिखाने की कोशिश कर रहा है लेकिन कोई उसको देख भी नहीं सकता देयर इज नॉट अ लॉट ऑफ सोशल एक्टिविटी मैं उन उन लोगों में से नहीं हूँ कि आई कैन टेक समथिंग एंड से ओ वाओ दिस इज इट आई एम गोइंग टू पॉटी नाउ यू नो लोग समझते हैं फुटबॉल मोटरसाइकिलिंग लेकिन बहुत कम सिद्धार्थ यादव फर्स्ट पर्सन आई एम टेलिंग दिस टू चेस इज माय फेवरेट गेम जाएगा जाएगा गाड़ी जाएगा हाँ उसको ठोक दो नहीं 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 Welcome to the Bombay Journey, John. Thanks, how are you? Man. Good. How are you, Regina? Very well. What car are we sitting in? This is the Tata Safari, made in India. Wow. You know, my first car was a Tata Sierra. Yeah? Tata Sierra, and I have to tell you an incident. अभी हम लोग जहाँ से उतर रहे हैं ना? हाँ जी. It's Marriott ना? ऐसे उतर रहे. हाँ. How do you come up from the other side, basically? हाँ. So I turned my Sierra to come up and just went into a U-turn. What? Yeah, no grip. And if the AC was on, it couldn't come up. Yeah, that was true. The technology is better now, na? Yeah, for sure, for sure. I mean, the Bombay Journey is sponsored by or powered by a Castrol Magnetic. Oh, and you wow. worked a lot with Castrol. Yeah, Castrol. I love Castrol. They're good yeah. people. Yeah, yeah. So when you have an SUV, you need protection. I mean, when you have a car, you need to take care of the car. You need to take care of your vehicles. Yeah, yeah, absolutely. And I have to tell you a story about my first car. Hanji. This is not the Sierra. Sierra. Sierra only. So, first time modeling and all, uske baad thode paise maine jama kiye. Uske baad, I saw a second-hand Sierra. From this gentleman who's a distant relative of mine, half Irani. Correct. So his name is Farang Farzadi. His name was Farang Farzadi. So I saw the car and I asked him, I said, Uncle, I want to buy this car. So he's saying, Yes, son, take it. Only on one condition. You know how Irani Parsis are? Only on one condition. If you ever sell it, you sell it back to me. But till you have this car, it'll bring you a lot of good luck. So I said, okay, uncle, I promise you, I'll sell it to you. I said, don't tell me about what price you're going to sell it to me at. I will give you what I think is right. Aja, very good. I said, okay. I bought it for 1,90,000 rupees. In, 99. I'm talking about 99. It's an SUV. It's a second hand. Yeah. Nice, but lovely. I loved it. Loved it. Tata Sierra, I loved. Then the day came and I had to sell it. So I went and unfortunately, Farang Farzadi passed away. Oh, shit. So I went to his son, I changed, I put a new battery for 10,000 rupees in the car because I'm giving it back. And I said, listen, I promised your father, I will come and give it to you. And your father said that whatever price he offers, so son said, yes, my father made me aware of this. Please sit here. please sit here, I will leave the car, sign the papers and all. I said, whatever you want to give me. He came back and he gave me, I think 5,000 or 10,000 rupees. अरे वाह दैट्स इट परफेक्ट बैटरी का भी खर्चा निकल गया निकल गया आपकी मैं बेबीज देख रहा था योर बाइक्स आर यू यू कॉल देम योर बेबीज तो कुछ मैं गिन नहीं पाया कितनी है अभी तो फिलहाल आई थिंक 17 और 18 19th वन इज गोना कम नाउ या सो दिस ऑब्सेशन डजंट एंड नहीं बाइक्स का सी सिद्धार्थ व्हेन आई वाज वेरी यंग उस जमाने में उस टाइम पे सुपर बाइक्स का मतलब यू आर सीइंग लाइक अ डायनासोर सुपर बाइक्स मतलब तो जब भी मैं बहुत छोटा था देयर वाज इन ऑन लिंकिंग रोड इन मुंबई एक शोरूम था जिसमें लीवाइस का कुछ प्रमोशनल कैंपेन चल रहा था और उसमें लिखा गया था कि यू विल विन दिस कावासाकी निंजा मोटरसाइकिल He's angry. Yeah, it's not me. It's them. It's very angry. People get angry on the road. So there's a Kawasaki Ninja on in the showroom. Wow. So I stood out. मतलब चार दिन के लिए आठ घंटे के लिए हर रोज I used to just stand and look at that motorcycle. तो आपको you understand my दिमाग on a motorcycle. For me, जैसे ऊपर वाले ने ये बनाया वो बनाया मेरे लिए तो Motorcycle is a creation of God. Art. Yeah. It's a creation of art. Are you one of those people who Sunday go out ke, you know, you're like telling your family ki bhai thoda ruk jao, I'm going to go spend some time with the cars and come back. So, main har roz, har sham ko motorcycles ko main chalu karta hu aur chalu karne ke alawa wo kafi nahi hota hai just so that you understand. Yeah. Usko crank karna bahut important. Matlab you have to take them for a round. X amount of RPM to kind of get the engine going. Get them moving. Yeah. So, I take two babies out, one baby out every day.
तो एक आध बार मैं निकालते रहता हूँ उनको, एक दिन या तो यामा आरवान को निकाला, एक दिन एप्रिलिया, एक दिन डुकाटी, एक दिन एम वी ओगस्टा, एक दिन कावासाकी, एक दिन सुजुकी, एक दिन होंडा, एक दिन, तो आई टेक आउट 1111 बाइक एवरी डे. नाइस. बट देर इज, सिंस वी आर टॉकिंग अबाउट द कार एंड बाइक, देर इज ऑल्सो फ्रॉम अ जिप्सी टू अ लैम्बोर्गिनी. ये क्या सीन है बॉस, मतलब ये समझ में नहीं आया मेरे को. देखो, जिप्सी जब भी मैं स्कूल में था, माई फादर गॉट चीटेड बाय हिज पार्टनर, और उस वक्त पे मेरे डैड ने जिप्सी बुक किया था. और मुझे अभी भी याद है, माई डैड हैड टीयर्स इन हिज आईज, एंड बेटा मुझे पता नहीं टुमारो आई डोंट नो हाउ वी विल गेट फूड ऑन दिस टेबल. एंड आई वाज इन स्कूल देन, एंड वी कुडंट बाय द जिप्सी. सो आई ऑलवेज थॉट कि एक दिन लाइफ में ना मैं जिप्सी लेगा, जिप्सी खरीदूंगा मैं. And I took a gypsy. So that for me is an emotional thing. It's that girlfriend you never had. So that's my gypsy. So बहुत late life में मैंने सोचा कि मैं gypsy लूँगा, और मैंने gypsy एक army quota से लिया. So I was even more proud that I got a gypsy from the Indian army. ये Jew circle था. Jew circle की कोई कहानी? हाँ, very. अरे seriously, ये जो circle था, इस पे जब भी हम लोग motorcycle चलाते थे, एक bike थी मेरे पास, जब भी मैं कॉलेज से पास आउट हुआ, द बाइक वॉज कॉल्ड सुजुकी हायाबूसा. ओ यस. तो आई यूज़ टू गेट द सुजुकी हायाबूसा अपने दोस्तों के साथ, चार दोस्त के साथ ये सर्कल पे हम लोग आके मिलते थे. रात को हम लोग पहले टाउन जाते थे, टाउन के बाद, और मैं अंधेरी ईस्ट में रहता था, उसके बाद हम लोग यहाँ पे आके बैठ के हम लोग चाय पीते थे, कटिंग चाय. उस वक्त पे सर्कल था, देयर वाज एन एक्चुअल राउंडअबाउट. अनफॉर्चुनेटली ऑल माय फोर फ्रेंड्स डाइड इन बाइक एक्सीडेंट्स, एक के बाद एक, दे ऑल पास्ड अवे. सो इट गॉट अ लिटिल, यू नो, आई फेल्ट इट, बट But I'm still riding. I'm riding today because You're riding safe and riding. Riding safe. मैं helmet पहनता हूँ. अपने लोगों को यही बोलता हूँ, मेरे please wear a helmet. Please go slow. I know it's very boring to listen to this, लेकिन बहुत ज़रूरी है. Helmets and seat belts also. Seat belt also. This is very important. Yeah. Very important. I'm sure Castrol has also told you this has to be on when you. Yes. Do it. Yes. Everybody. You have to do it. I was in a six cartwheel last year. Oh God. How come? Yes. It was a mad highway. A story after that. Episode, but essentially, a seatbelt saved me. So, yeah, that's good. Good. And keep it on always. Yes, of course. So you're a true Mumbaikar. Born and brought up in what we used to call Bombay. Bombay. Yes. Yeah. So, of course, the Bombay journey is because it's an emotion. As the correct. One. Correct. I studied in Wilson. You went to Jai Hind. Jai Hind College. So Jai Hind College ki koi kahani hai? Jai Hind mein, I was very close to one person who impacted me. Mere principal the. Anji. Again, he's passed away. His name is Shiv Dasani. Anyway. Professor Shiv Dasani. So he's been one of the biggest influences in my life. Because he gave me admission at that time when no one gave me admission in any college. Why is that? I was just a very naughty student. That's a Audi R8. Yes. Very badly designed. Yeah, I don't know why. बहुत खराब किया उसने आगे का ग्रिल, और उसने पूरा इलीगल टिंट डाला है उसके. ये गलत है. इट्स कम्प्लीटली रॉन्ग, और वो दिखाने की कोशिश कर रहा है लेकिन कोई उसको देख भी नहीं सकता. यू सी इज फुली टिंटेड. या आई विश योर कैमरास कुड जस्ट सी दैट. दे आर, समझ में नहीं आ रहा है क्यों करते हैं ऐसे लोग. ये इलीगल है भाई, लोग ये नहीं कर सकते. या फर्स्ट ऑफ ऑल, यू आर ब्रेकिंग द रूल्स. या And okay, you want the world to see you're sitting in a very fancy car, but no one can see you. Or maybe you don't want the world to see. Sorry, yeah. I respect his choice. I apologize to him or her whoever's driving. Yes. And I'm sorry. But this is illegal. मतलब ये नहीं करना चाहिए आपको. Yeah, it's illegal. I don't know. शायद उसके पास कुछ special permission होगा. Maybe it is someone really big and we don't know. Yeah, then we'll know. Then online लिख के आएगा. So then we have to say sorry now only. Yeah, yeah. Sorry. Sorry, sir. Sorry, sorry. Sorry, sorry. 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 Or ma'am. Sorry. Sorry, sir. Ma'am. Sorry. Whoever is in it. So you were a studious kind or you were the. देखो, class में, in a class of 35, I used to stand 7th or 8th. तो मैं not average. काफी एवरेज था. हाँ. लेकिन स्पोर्ट्स में मेरी काफी ये थी कि I was very good in sports. क्या खेलते थे? फुटबॉल. फुटबॉल. कहाँ खेलते हो आप, मतलब योर फॉरवर्ड? अभी तो नहीं खेलता हूँ मैं. यू वुड प्ले? इन व्हाट पोजीशन? यस, आई वाज सेंटर फॉरवर्ड और राइट इन. सेंटर फॉरवर्ड. सेंटर फॉरवर्ड. या परफेक्ट. आई मीन यू नीड, यू हैव द स्टैमिना एंड chase. Yeah, it's to enjoy also. मतलब football is 1.5 hours. एक अलग किस्म का वो stamina होता है उसमें. हाँ. और मैं अपने आपके viewers को सिद्धार्थ, I just encourage everybody पे इतना ही बोलता हूँ सबको कि play a sport. भले वो chess भी हो. Chess is my favorite game by the way. इधर है. हाँ, chess लोग समझते हैं football, motorcycling, लेकिन बहुत कम. सिद्धार्थ, you're the first person I'm telling this to.
चेस इज माय फेवरेट गेम और उसके ऊपर इतने सारे किताबें मैंने पढ़ी है. Really? चेस के ऊपर. आई हैव गॉट अ चेस बोर्ड साइन बाय विश्वनाथन आनंद. अरे क्या बात है. एंड ही वाज इन टच विद मी फॉर अ लॉन्ग टाइम बिकॉज आई यूज्ड टू स्टडी डिफरेंट मूव्स एंड अबाउट विद हिम. I'll be destroyed. है ना? तो ये देखो, मैं जब वो कर रहा था इसको स्टडी ऑन अ लार्जर लेवल, व्हेन यू सी योर फिल्मोग्राफी, देयर इज जस्ट सो आई वाज ऑलमोस्ट कंपेल्ड टू थिंक लाइक योर आइदर अ ब्रूस विलिस और अ विल स्मिथ, बिकॉज़ यू हैव डन इनफ अमाउंट ऑफ दीज रोमांस और व्हाटएवर जोन दे वुड बी इन, सम इंडीज ड्रामा, देन कॉमेडीज, एंड देन यू हैव डन दिस हार्डकोर एक्शन कमिंग अप टू अटैक ऑल द वे. जी. तो ये क्या जर्नी है भाई, ये कैसे पिक कर रहे थे आप अपने प्रोजेक्ट्स? नहीं, एक्चुअली द रियल जॉन अब्राहम इज अ जॉन अब्राहम हु डिड जिस्म, हु डिड काबुल एक्सप्रेस, हु डिड नो स्मोकिंग, हु डिड जिंदा, हु डिड टैक्सी 911, न्यूयॉर्क, मद्रास कैफे, बाटला. सो दैट इज द नीचे करू. अरे ले भाई ले, जल्दी ले, ले ले जल्दी ले, जल्दी ले, बाय बाय. मुझे लगता है कि 2017-18 या 2018 से मैं क्योंकि अटैक इज माई काइंड ऑफ अ फिल्म दैट आई एम एंजॉइंग. आई वॉन्ट टू डू थिंग्स दैट मेक मी हैप्पी. Because if it makes me happy, it makes मेरी जो एक छोटी सी audience है, they also enjoy that that space, you know. अगर मैं हर चीज को एक comedy बना दूँ या एक commercial film करूँ, 9 out of 10 times it doesn't work for me. Yeah. हम कल कबीर खान साहब से बात कर रहे थे. Yeah. And he was telling me आपको काबुल एक्सप्रेस के टाइम पे भगा दिए जाने वाले थे वहाँ से, आपको तालिबान का threat आ गया था. करेक्ट. या लेकिन उस टाइम पे कुछ सोशल मीडिया नहीं था और जब भी मैं वहाँ से निकला था अफगानिस्तान से, उस वक्त पे द अफगानी पीपल ओनली टोल्ड मी वन थिंग, भाई जॉन जान, जान मतलब भाई, सिंह जॉन जान, जो भी करे आप अफगानिस्तान के बारे में बुरा मत कहना. सही बात. एंड आई आज आपके चैनल के सामने इन फ्रंट ऑफ योर दिस, यू नो आई मस्ट ऑन रिकॉर्ड में कहना चाहूँगा कि अफगानी पीपल अमंग द मोस्ट ब्यूटिफुल, लवली, मेहमान नवाजी जिसे कहते हैं ना, यू लव टू गो स्ट्रेट. यस, दे आर द लवलीस्ट पीपल इन द वर्ल्ड, रियली लवली पीपल, सुपर पीपल इन द वर्ल्ड. एक टाइम था जब मैं काबुल एक्सप्रेस के लिए गया था, मैं प्रेजिडेंट, एक्स प्रेजिडेंट नजीबुल्ला के घर में रह रहा था, विच वॉज देन यू एन अप्रूव्ड होटल. तो मैं टेरिस पे आया चाय पीने के लिए और सामने से करके रॉकेट लॉन्चर से रॉकेट गया एंड हिट द यूएस कॉन्सुलेट बिहाइंड, बूम. और उस टाइम पे वहाँ के फॉरेन सेक्रेटरी जो थे वो कॉन्डोलीसा राइस थी. तो ये अफगानिस्तान का ये तरीका था उनको बताने के लिए कि वी आर नॉट हैप्पी विद द अमेरिकन्स हियर. ओह वाओ. उसके बाद एक लोकेशन पे हम लोग गए, मेरे 6 घंटे जाने के पहले अ सुसाइड बॉम्बर ब्लू हिमसेल्फ अप ऑन दैट वेरी रोड, ऑन द वेरी लोकेशन. ओह फॉर मी, बट ब्लू हिमसेल्फ अप. और मेरे ड्राइवर जो थे, मैं अभी उनका नाम जानता हूँ, अजीम, अजीम जान. तो मैंने कहा, अजीम जान, ये सुसाइड बॉम्बर कहाँ से आते हैं? इसे बहुत सिंपल है जॉन जान, आगे से आते, पीछे से आते, लेफ्ट से आते, राइट से आते. आई सेड ओह शिट, सो देयर इज नो वे यू कैन गेट सेव्ड. सो इट वाज क्वाइट एन एक्सपीरियंस फॉर मी. आई विल टेल यू व्हाट, सो लिटिल बिफोर दिस कम्स योर होल धूम स्टिंट, राइट? करेक्ट. एंड यू क्लोज टू बाइक्स एंड ऑल ऑफ दैट. बट मेरा भाई यूं करता था, हमारा ये था, जब भी मम्मी पापा से छुपना या भागना है, he would just be like disperse, and this literally your finger gesture was our gesture at home. इसके बारे में एक बात बोलूँ मैं? धूम कंप्लीट हो चुकी थी, हम लोग फोटो शूट पे थे, डायरेक्टर संजय गढ़वी ने बुलाया, लास्ट शॉट, सिंह जॉन हेलमेट पहन के सिर्फ ये करना प्लीज, बिकॉज आई वांट दिस. सो इट वाज, आई डिड इट एज एन आफ्टर थॉट. वाओ, होली शिट. नहीं देखो, कैस्ट्रॉल स्पॉन्सर है, तो अगर आप खुद कुछ कुछ करते हो आपकी गैराज में बैठ के, तो हमें बता सकते हो. मैं तो खुद मैकेनिक हूँ. I am also like a mechanic. I would, if someone says na, अगर कोई मुझे बोले, मतलब मेरी गाड़ी साफ करो, मैं तो खुश हो जाऊंगा, मैं साफ करूंगा मैं, because I love that. For me, it's therapeutic. Yeah. Cleaning a car or cleaning a motorcycle is therapeutic for me. Yes. उसके parts निकालना, filter साफ करना, मेरे लिए therapy जैसे, मुझे सुकून देता है. क्या बात है? The Bombay journey is non-stop protected by Castrol Magnetek, so I am pretty safe because an SUV like this, you need the oil sorted. But anyway, I'll get to the point that I'm really getting at. I was looking at your social feed while we were waiting for you. There's not a lot of social activity. Okay, very important. पता नहीं
See, I think social media is a very good tool. क्योंकि मैं बहुत बड़ा एनिमल लवर हूँ और I believe that social media helps in protecting animals. Yeah. तो मेरे लिए तो बहुत अच्छी बात है बट मैं खुद अपने लिए मैं इस्तेमाल नहीं कर सकता हूँ. आई एम नॉट सोशली इक्विप्ड. Yeah. और नहीं होता है मुझसे क्योंकि मैं काफ़ी शाय हूँ. मैं उन उन लोगों में से नहीं हूँ कि आई कैन टेक समथिंग एंड से ओ वाओ दिस इज इट आई एम गोइंग टू पॉटी नाउ यू नो आई कांट डू दैट यू नो मैं रोएगा. Yeah. See, like now, जैसे what you're doing on your channel, I was watching, और मैं रितेश और जिनेलिया का मुझे बहुत मजा आया. Because I love रितेश और जिनेलिया a lot of fun. तो मैं उनका देख रहा था and it's so nice. Yeah. जिस तरीके से you asking them, they've also, you know, रितेश का एक sense of humor है जो is fantastic. You know, it's beautiful. So it really works well. और जिस तरीके से you use your platform, it's very good. Yeah. मैं नहीं कर सकता हूँ. मुझमें वो कमी है. So I don't know what to do. या वो कला नहीं है. कला नहीं है. सो आई डोंट अंडरस्टैंड कि मैं कैसे करूँ. अगर मैं कुछ करने जाता हूँ तो मुझे खुद लगता है कि मैं फोर्स कर रहा हूँ. तो अगर मुझे लगता है तो ऑडियंस को भी वही लगेगा. नहीं, आपने वो BTS डाला था जैसे अटैक गई आपने, देयर इज समबडी हु इज ट्रेनिंग यू इन हाउ टू यूज द यू नो ऑन अ टाइम व्हेन देयर इज यू आर इन कॉम्बैट. करेक्ट. सो यू रीलोड एंड यू बेसिकली यू एंटर लाइक दिस यू नो दैट्स कड़क. मेरे को देख के मजा आया. हाँ, वो BTS दैट इज गुड. वो डाल लो फिर. हाँ, तो मेरा जो सोशल मीडिया है माई मैनेजर शी हैंडल्स ऑल माई सोशल मीडिया. मेरे अच्छा मेरे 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 फोन पे देर इज नो सोशल मीडिया. देर इज इट नो सोशल मीडिया. फोन पे एकदम सोशल मीडिया नहीं है. और ये मैसेजिंग ऐप रहेगा. देर इज नो व्हाट्सएप. मैं व्हाट्सएप पे भी नहीं हूँ. तो क्या आपको टेक्स्ट करते हैं? मैं आई मैसेज में भी नहीं हूँ. अरे ऐसे कैसे होते हैं? मैं तो पुराने जमाने का जो SMS है ना उसी पे हूँ मैं. नोकिया लेके चलते हो आप? आई वॉन्ट टू गो बैक टू नोकिया. वो दूसरा फोन बहुत महंगा है. हाँ, नोकिया ही अच्छा है. ये भी बहुत अच्छा लग रहा है मेरे को. हाँ, कि एक आर्टिस्ट आके बोल रहा है कि भाई मैं नहीं करता अपना सोशल, मेरी मैनेजर करती है. या सही है ना. मुझे पता नहीं कैसे लोड करना है. यू कैन यू बिलीव इफ आई टेल यू दिस कॉन्शियसली मैं सच कह रहा हूँ. आई स्वेयर ऑन माई करियर आई डो नॉट नो हाउ टू लॉग इन टू फेसबुक. क्योंकि मैंने कॉन्शियसली नहीं सीखा है. Because I don't want to get addicted to that space. ये आपके डॉगोज है ना? Yeah, beautiful. What are they called? Bailey and Sia. Bailey and Sia. Bailey and Sia. In fact, मेरा जो ऑफिस है, हाँ, उसपे भी एक बोर्ड है जहाँ पे लिखा है Bailey's House. अरे वाह. Yeah. That's so cool. Yeah. It's like taking care of a baby, yaar. I mean, dogs. They're my life. Yeah. They're my life. Yeah. My life beyond my life. That's so cool. Yeah. So tell me this. When you're shooting action. And I've been told you shoot your own action yourself also. देखो मैं कोशिश करता हूँ तो ज़्यादातर जितनी सारी जैसे अटैक में अगर आप लक्ष्य से भी बात करें हमारे जो डायरेक्टर है या हमारे जो एक्शन डायरेक्टर है फ्रांस पिलाउस करेक्ट उनसे भी अगर आप बात करें आई इंसिस्ट ऑन डूइंग मोस्ट ऑफ माई एक्शन माई सेल्फ. कोशिश करता हूँ मैं और ज़्यादातर बहुत ज़्यादा सेफ्टी लेता हूँ मैं. आई एम वेरी सेफ. ऐसे नहीं कि मैं अपने लोगों को दिखाना चाहता हूँ कि मैं कुछ भी कर सकता हूँ. I'm safe, but I like doing action myself. Yeah. तो मुंबई का खाना क्या पसंद है भाई आपको? तो okay, very interesting. क्योंकि मैं तो जाएगा गाड़ी. जाएगा? हाँ, उसको ठोक दो. नहीं. You would have to bag it. हो गया. नहीं, I wasn't going to bang it. I thought चले जाएगा. So yeah, so when I was growing up ना, मैं तो जैन में था. हाँ. तो उधर इडली सांबार का रेस्टोरेंट चर्च गेट स्टेशन के सामने था. सत्कार करके. हाँ. तो वहाँ पे इडली. अरे पॉश हो गया वो एकदम. अभी मस्त हो गया, पूरा मस्त बना. चलो तो मेरी बस की बात नहीं है अभी. उसके बाद आई यूज्ड टू गो टू देयर इज अनदर प्लेस कॉल्ड बगदादी. बड़े मियां का नाम सुना आपने? आई हैव गॉन टू बगदादी, गोकुल के ऑपोजिट. करेक्ट. तो बड़े मियाँ का क्या है, वो रिच हाई फाई पॉश लोग आते थे वहाँ पे गाड़ी में मैदा रोटी खाने के लिए. और मैं सीधा बगदादी के अंदर क्योंकि वहाँ पे ट्रक ड्राइवर्स आते थे. और मेरी औकात ही वो थी. सो आई गो एंड ईट विद द ट्रक ड्राइवर्स एंड ऑल विद माय वन फ्रेंड. हिज नेम इज़ गौतम. अभी काफ़ी टाइम से हम लोग टच में नहीं रहे लेकिन माय कॉलेज फ्रेंड. हम लोग जाके वहाँ खाते थे. क्या वो बड़ा तंदूरी रोटी और भेजा? उस टाइम पे आई यूज्ड टू हैव एग फ्राई मसाला विद अ बिग रोटी. वो जबड़ा बिग रोटी वो उनके प्लेट से भी बाहर आता है. करेक्ट करेक्ट. और उस टाइम पे ₹1.25 था. क्या बात कर रहे हो. सो आई एम टॉकिंग अबाउट 95 96 97 98. उस जमाने में तो मैं वही खाता था. सो गुड. या वेरी गुड एंड गुड फूड, चीप फूड. तो वो मेरे पेट के अंदर जाता था. अभी थोड़ा मैं इम्प्रूव हो गया हूँ लाइफ में इन टर्म्स ऑफ डाइट और सब कुछ.
तो अभी कौन सी जगह है जहाँ आप जाते हो खाने के लिए? अभी मैं बाहर खाता नहीं, कहीं नहीं खाते? नहीं, मैं बाहर, अगर बाहर जाता भी हूँ तो पहले आई ईट एट होम एंड देन आई गो आउट. फेयर. सो आई डोंट ईट आउट. और घर पे मैं बेसिक खाना खाता हूँ, बाजरा जवार नाचनी रोटी, दाल, यू नो, समटाइम सैलेड एंड टोफू, स्टफ लाइक दैट, यू नो. आई हैव माय शेक्स, यू नो. Because I have to, and I train very hard. I'm very hard trainer. Yeah, because I have to maintain this amount of muscle mass. You see this? Of course. So I have to keep maintaining size. अभी किसी को मैं actually best is, you know, Siddharth, एक बार ही मेरे दोस्त ने मुझे पूछा कि अरे मुझे कुछ लेना है, you know, muscles बढ़ाने के लिए, मैं अभी जिम जा रहा हूँ, तो मैंने उसको प्रोटीन दिया. हाँ. He told me, looked at the protein, he's saying, is it safe? Yeah. So I said, do you have whiskey? I said, you have whiskey, but you're asking me whether protein is safe. I said, something is not right here. Yeah. And you're an engineering student, you're very educated. Yeah. So how come you're being so stupid and asking me such a stupid question? Perfect. You know, people ke bheje mein pata nahi kya hai. Har koi actor ko, har tumko, any normal person on the road should lead a good lifestyle. To waise hi acha hoga. Bhala ek routine aata hai. Correct. It'll be nice for everybody. Yeah. Main subah 600 meter maar ke aaya swimming. Yeah. Superb. Swimming is like outstanding for your joints and all. Yeah. Oof, amazing. Do saal baad khula na pools. Lekin har ek ko koi wo luxury, jaise main when I was growing up, I didn't have the luxury of a swimming pool. Yeah. Kyunki mere paas paise nahi the to join a club. Correct. मेरे स्कूल में सारे रिच किड्स थे जो ऑटिस क्लब और इस क्लब और उस क्लब के मेंबर्स थे, और मैं एक वैसे था जो 84 लिमिटेड फ्रॉम अंधेरी वेस्ट आई यूज्ड टू टेक टू माहिम स्कूल बीएसटी, और आई यूज्ड टू टेक टू लिमिटेड, दो लिमिटेड हाईवे से लेके सीधा माहिम तक, इट यूज्ड ड्रॉप मी टू माहिम बस डेपो, वहां से चल के मैं बॉम्बे स्कॉटिश जाता था. तुलसी पाइप तक जाती है शायद ये? नहीं नहीं, माहिम बस डेपो. हां, डिपो तक. हां, डिपो तक. नीट है. मेरा वही लाइफ था. या 321, मेरे को बस नंबर्स भी अभी याद है. फिर जेएन के टाइम पे आई यूज्ड टू टेक द 857 फास्ट फ्रॉम प्लेटफॉर्म नंबर 5 फ्रॉम अंधेरी. वाह, अपना तो वही लाइफ है. अभी वो लाइफ से अगर कोई बोले काला चश्मा पहनो, गाड़ी में बैठो, चार बॉडीगार्ड पीछे, सो आई एम नॉट डूइंग इट आउट ऑफ ट्राइंग टू क्रिएट एन इंप्रेशन, आई फील ऑड. वो मेरा लाइफ है नहीं, अभी कैसे करूं. ये नहीं बोल रहा हूँ कि जो एक्टर कर रहा है वो गलत कर रहा है. गलत कर रहा है. He also has his problem. Sometimes an actress needs a bodyguard. Yeah. So that's very important. लेकिन वो मेरा lifestyle नहीं है तो मैं क्यों करूँ? मेरा lifestyle अगर होता तो I would be sitting at a छपरी having chai. If someone says, John, I chal बैठ के चाय पीते हैं, I'll say, हाँ. Yeah. I would like that. That is life for me. Cutting जाए बाप होती है ना, वो भी तो feel है. वो main feel वो है. वो मतलब क्या कि पानी कम की लंबा पानी? अभी तो मैं दूध तो मैं तो दूध पीता ही नहीं हूँ. मैं भी नहीं पीता. नाइस. वी आर आल्सो ट्रैवर्सिंग फ्रॉम बांद्रा टू जुहू टुवर्ड्स अंधेरी. तो आप अंधेरी ईस्ट में रहे, फिर कहाँ कहाँ मूव किया? अंधेरी ईस्ट से मैं डायरेक्टली बांद्रा गया. बांद्रा. सो आई थिंक माय मॉम्स वन डिजायर वाज दैट आई वांट टू हैव अ हाउस बाय द सी. और उस टाइम पे आई कुड नॉट अफोर्ड द सी, लेकिन एक कोने से वी कुड सी द कॉर्नर ऑफ द सी. एंड आई सेड, मॉम, दिस इज व्हाट आई कैन अफोर्ड, सो आई विल बाय दिस. सो और आज की तारीख में भी मैं अक्सर मम्मी डैडी के साथ रहता हूँ, क्योंकि उनका तबीयत इज नॉट द बेस्ट. सो आई गो एंड लुक, आई ट्राई एंड स्टे विद देम, क्योंकि मुझे डर लगता है रात को अगर कुछ डैडी के साथ कुछ अर्जेंट रीजन पड़ी. या यस, आई जस्ट. क्या करना चाहते थे आप? व्हाट डिड यू वांट टू बिकम, लाइक ऐसा क्वेश्चन पूछ रहे थे बचपन. आई डोंट नो, आई मीन व्हेन आई वाज यंग आई वांटेड टू win the World Cup football. I don't know for which country, but obviously for India. हाँ, एक bicycle kick के साथ, तो वो मेरे बचपन की ख्वाहिश थी. उसके बाद I said, नहीं यार, I want, you know what I wanted to really do in life? Architecture. Archaeology. Archaeology? I wanted to become an archaeologist, क्योंकि मुझे इतना interest था in सब, मतलब 7,000, 1 million year old bones and, you know, structures and Indus Valley civilization और ये सब कुछ, Egyptian mummies. It was like, it used to intrigue me. Yeah. So I was very interested in it. Can you imagine? John Abraham wanted to become an archaeologist. No, I was thinking architect, because this road ka apne John Abraham architects has put out a video saying ye. Kyunki mere dad jo hai wo architect hai, mere bhai architect hai, mere cousin sister architect hai. Arre, wow. I come from a family of architects. To structural design ke bare mein main sab kuch, matlab main janta hu. Kyunki bachpan se wohi meri upbringing hai. Arre, wow. Columns, beams, layouts. That's my life. To Mumbai ki kahaniyan, Mumbai ki barish. See, I'm not a fan of. Okay. हाँ, तो अभी मैं जाके टर्न मार के आ रहा हूँ. मुंबई. You're not a fan of monsoon? I'm not a fan.
No? Nahin, I'll tell you why. क्योंकि एक टाइम था मानसून में आई व्हेन आई वाज ग्रोइंग अप विद माय मोटरसाइकिल्स आई यूज्ड टू पुट मेरे बिस्तर पे प्लास्टिक रहता था उसके ऊपर बैटरी चेन स्प्रॉकेट और मैं जमीन पे सोता था सो आई एम नॉट अ फैन ऑफ मानसून क्योंकि जंग पड़ जाती थी करेक्ट और मेरे को फ्लड से प्रॉब्लम है मेरे को हर चीज लीकेज से प्रॉब्लम है सो आई एम बट मैं ये भी मानता हूँ कि मानसून हमारे देश के लिए और हमारे सिटी के लिए जरूरी है बहुत जरूरी है तो मैं उस बात को रिस्पेक्ट करता हूँ बट पर्सनली नहीं पसंद आई डोंट लाइक द मानसून्स क्योंकि मेरे जो दो बेली और सिया है दे ऑल्सो वॉक तो उनके पॉज गीले हो जाते हैं उनको उनको भी बारिश पसंद नहीं है माई टू लिटल डॉगीज Somebody told me that your doggos choose you in your life. So like they come to you knowing that hey, इसको मॉनसून नहीं पसंद हमको नहीं पसंद इसके घर में पैदा होने का. Can you imagine? Wow, what a cool this thing it is saying. It fits perfectly well. See my habit. हर time कोई भी ज़्यादा मैं bike को ही देखता हूँ कि कौन सा bike. I was looking. I was like कौन सा bike देख रहे हैं क्या? क्या R15? Yeah. है ना? Yeah. So Mumbai की भाषा any words because. You seem to become a Bandra boy of sorts. हाँ, but Andheri, Bandra, you know, I've grown up in Bandra because मेरे cousin brother जो है, वो Bandra में रहते थे, पाली हिल के बेस पे, तो हर Saturday, Sunday मैं उधर रहता था. उसके Thursday, Friday में Grand Road में रहता था क्योंकि मेरे grandmother वहाँ से, novelty cinema के पास से. नहीं, सात रास्ता is a work. तो school भी माहिम में. कॉलेज भी चर्च गेट में सो आई हैव बीन अ बॉम्बे बॉय मोर देन एनीथिंग एल्स और मेरे काफ़ी दोस्त ऐसे जो थे जो इस तरफ नॉर्थ बॉम्बे में रहते थे जैसे मलाड गोरेगा मलाड बोरेवली गोरेगा आई मेरे डैड के बेस्ट फ्रेंड बोरेवली में रहते थे आईसी कॉलोनी में सो आई एम फेमिलियर विद ऑल दी एरियाज और जिस तरीके से मेरे डैड को बॉम्बे पता है ना साउथ बॉम्बे वो किसी को पता नहीं ही नोज एवरी रोड क्योंकि वो जे स्कूल ऑफ आर्किटेक्चर में थे अरे वाह सो ही नोज एवरी रोड ही नोज हिस्ट्री ऑफ एवरी रोड ही स्टडीड दैट पार्ट ऑफ द अरे अनबिलीवेबल आई लर्न अबाउट बॉम्बे फ्रॉम माय डैड दैट्स जू बीच यस या एक मिनट उतरना है क्या आपको हाँ चलो How long since you've got down at a beach or something? It's quite some time ago. I've never got down like this. It's lovely. Hai na? It's like lovely. Beautiful. Lovely. Come. Lovely. Let's get back. That's. And this was my mode of transport. Auto rickshaw. Best hai. Ye Bajaj ka hai ki Garuda ka hai? Haan, wo better hai. Wo Garuda ka pata nahi kya kaise. Na? Wo bahut awaaz karta hai wo Garuda ka. गरुड़ा वाले भी गुस्सा हो जाएंगे अभी गरुड़ा वाले बोलेंगे आवाज करते हैं तो ठीक करना पड़ेगा हां ठीक करना पड़ेगा अभी एंड नेक्स्ट टाइम नाउ व्हाट वी शुड डू इज एवरीथिंग शुडंट बी फिल्म रिलेटेड आई टेल यू व्हाट एंड आई से आई एम सेइंग दिस ऑन रिकॉर्ड आल्सो कोई फिल्म प्रमोशन नहीं चलता है नहीं चलता बिकॉज़ आई टेल यू व्हाट द बेस्ट प्रमोशन फॉर अ फिल्म इज द फिल्म इटसेल्फ आपकी फिल्म अच्छी हो तो चलेगी आपकी फिल्म बेकार होगी नहीं चलेगी मुझे नहीं लगता है कि ये देख के लोग 10 और टिकट खरीदेंगे नो आई एम नॉट डूइंग फॉर दैट वेरी कैटेगोरिकली आई एम सेइंग दिस ऑन रिकॉर्ड I'm in business because it's fun. I'm enjoying this. Yami, we were talking to with about Vicky Donor. Haan. So it was a ballsy move to have your first production and newcomers. What your thought, bhai? I think it was great. I mean, there's no better choice than Ayushman and Yami for the role. And I think Shujit Sarkar ne itni achhi film banayi. Aur haan, hamare liye ek risk tha us time pe ki mujhe abhi bhi yaad hai. Studio se maine baat kiya. और मैंने स्टूडियो से कहा कि उन्होंने कहा हाँ हम लोग फंड करेंगे कौन सी फिल्म है आई सेड इट्स अ फिल्म ऑन अ स्पर्म डोनर फिर उसके बाद हम सेइंग हेलो हेलो उधर साइलेंस हेलो हेलो हाँ हम करेंगे तो यू नो देयर वाज दिस रिलक्टेंस इन डूइंग दिस फिल्म लेकिन मैं बहुत ही कॉन्फिडेंट था उस टाइम पे कि इट्स अ काइंड ऑफ फिल्म दैट विल वर्क लेकिन क्रेडिट तो ऑफकोर्स सुजीत सरकार को देना चाहिए ही इज मेड अ फैंटास्टिक फिल्म ही मेड अ फैंटास्टिक फिल्म और आयुष्मान अनु कपूर और सब लोग ने यामी ने इतना अच्छा काम किया एवरीबॉडी वर्क सो वेल सो नाइस टू सी दैट
आपने थोड़ी देर पहले यू स्पोक अबाउट हाउ देयर आर फिल्म्स दैट हैव वर्क्ड एंड दैट नॉट वर्क्ड आल्सो आई मीन हाउ डू यू देन प्रोटेक्ट योरसेल्फ देयर बिकॉज़ आई थिंक द सम ऑफ माय फिल्म्स दैट हैव नॉट वर्क्ड आर बेटर देन सम ऑफ द फिल्म्स दैट हैव वर्क्ड या जैसे मेरी फेवरेट फिल्म इज ऑलवेज नो स्मोकिंग या आई लव नो स्मोकिंग अभी पता नहीं लोगों को पसंद है नहीं है लेकिन मेरे लिए मेरी फेवरेट फिल्म है क्योंकि एक अलग किस्म की फिल्म थी अनुराग कश्यप ने बनाई करेक्ट और अनुराग और मैं उस दिन बात कर रहे थे और he said, George, you always stand by, I said, I freaking love no smoking and I yeah. think people make sequels out of hit films. Let's make a sequel out of a flop film. I said, this is the way to do it. नहीं, you did know? I tell this? I don't know in the starting, I said कि anti-hero की शुरुआत आपने की है. Correct. है ना? Correct. Yeah. भट्ट साहब ने मुझे ये कहा कि पहली बार someone is playing anti-hero. You yeah. know? And if it works, it will show society in their face what they're supposed to do. Yeah. See, I feel very bad कि इन्होंने अभी doggy को अंदर रख दिया. क्या हाल है? वो पानी पी रहा है ना वहाँ पे? उसको वो धुएं के पास मत लेके आना नहीं नहीं मत किसी के पास भी मत लेके जाओ उसको बिकॉज इट्स वेरी इट्स एनिमल क्रुएल्टी मत लेके जाओ उसको ये खोल दिया बंद कर दो प्रोटेक्ट हिम बस ये स्वीट डॉगो आई मेट हिम अ बंच ऑफ टाइम्स या बहुत क्यूट है बहुत दिन के बाद आया ना हाँ बहुत टाइम के बाद चलो थैंक यू सर बाय बाय नहीं ये तो मुंबई की स्लैंग या भाषा के बारे में आपने कुछ नहीं बोला कैसा लगा सुपर मस्त है ना बाय बाय थैंक यू बाय बाय माय फोन सी यू सर थैंक यू